देखो बच्चों, कितना सुंदर नज़ारा है। ये देखो, यहाँ पर तो बंदर मामा बैठे हुए हैं। अरे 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 अरे, ये क्या? यहाँ पर तो बहुत सारे सांप दिख रहे हैं और इस कंगारू के बच्चे को खाना चाहते हैं। यहाँ पर तो बहुत सारे सांप हैं, ये देखो। और ये कंगारू के मम्मी पापा और ये कंगारू का बच्चा, इतने सारे सांप है यहाँ पर। तो ये देखो, यहाँ दो दो सांप है और यहाँ पर भी एक सांप है, यहाँ पर भी एक सांप है। अरे बाप रे, इस कंगारू के बच्चे को ये सब सांप मार डालेंगे। हमें किसी को मदद के लिए बुलाना होगा। यहाँ देखो, यहाँ कौन है? अरे अरे, यहाँ पर तो दो दो मुंगूस है। चलो इस मुंगूस को उठाते हैं, इस मुंगूस को उठाते हैं और इस सांप को यहाँ से हटा देते हैं। मुंगूस भैया, थैंक यू मुंगूस भैया। और यहाँ पर एक और मुंगूस है। चलो इस मुंगूस को भी लेकर आते हैं सामने और यहाँ एक और सांप को हटाते हैं। चलो हटो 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 हटो। कंगारू के बच्चे, तुम ठीक तो हो? मैं ठीक हूँ, लेकिन यहाँ पर और भी सांप है, यहाँ पर और भी सांप है। क्या यहाँ पर और भी मुंगूस है? ये देखो यहाँ पर कितने सारे मुंगूस है। चलो इन सब मुंगूस को लेकर जाते हैं। ये देखो, ये बड़ा वाला मुंगूस है। इस मुंगूस से इस सांप को हटाते हैं, हटो। और यहाँ पर एक और सांप है, इसको भी हटा दो। और यहाँ पर एक सांप अंदर बैठा हुआ है, इस सांप को निकालो वरना ये कंगारू को मार डालेगा। निकलो निकलो निकलो। इस सांप को मारने के लिए दूसरे मुंगूस को बुलाते हैं, ये वाला मुंगूस। चलो चलो चलो, हटो यहाँ से, हटो हटो हटो। अब हम इन सभी सांप को उठाकर ट्रक में लोड कर देते हैं। अरे देखो, कितने बड़े सांप हैं, ये देखो कितने बड़े सांप हैं। यहाँ पर एक और सांप है और यहाँ पर देखो एक और सांप है। ये देखो इतने सारे सांप। चलो हम इन सब सांपों को ट्रक में लोड कर देते हैं। देखो, हमने इन सभी सांपों को ट्रक में लोड कर दिया है। अब इस ट्रक को जंगल की तरफ भेज देते हैं। ये सभी कंगारू ठीक है, लेकिन ये क्या? ये कंगारू की मम्मी तो गिर गई। चलो इसे ठीक से उठाकर खड़ा करते हैं। खड़ी हो जाओ कंगारू की मम्मी। और यहाँ पर कंगारू का बच्चा भी गिर गया। मम्मी पापा, अरे अब तो पापा भी गिर गए। चलो पापा को भी खड़ा कर देते हैं और मुंगूस के सरदार को थैंक यू बोलते हैं। ये देखो, थैंक यू मुंगूस भैया, तुमने हमारी और हमारे बच्चे की जान बचाई। थैंक यू सो मच मुंगूस भैया। अरे मम्मी फिर गिर गई। हाँ मुंगूस भैया, थैंक यू। यहाँ पर तो बंदर है, ये देखो दो दो बंदर। ये दोनों बंदर यहाँ पर कितनी खुशी से झूम रहे हैं। चलो इन बंदर को यहाँ पर रख देते हैं। ये बंदर के दादाजी है जो बूढ़े हो चुके हैं और ये बच्चा बंदर है। चलो दादाजी, मुझे कहानी सुनाओ। हाँ बेटा, मैं तुम्हें कहानी सुनाता हूँ। अब देखो यहाँ पर क्या है। अरे यहाँ पर तो एक छोटा सा पांडा है। चलो पांडा, बाहर निकलो, हमें अपनी शक्ल तो दिखाओ। ये मैं बाहर आ गया। कैसे हो पांडा? मैं बहुत अच्छा हूँ। यहाँ पर रेड वाला फल है, मैं इसे खाऊंगा। खा लो पांडा, खा लो। ठीक है, मैंने खा लिया। अब मैं वापस अंदर चला जाता हूँ। यहाँ पर क्या है? अरे यहाँ पर तो एक और पांडा बेबी है। ये पांडा बेबी के पास तो बाम्बू की लकड़ी है। ये पांडा तो बाम्बू खा रहा है, मैं बाम्बू खाऊंगा। क्या तुम्हें भी चाहिए? नहीं बेटा, हम बाम्बू नहीं खाते, हम तो तुम्हारे साथ खेलने आए हैं। ठीक है, अभी मुझे खाने दो, फिर खेलूंगा मैं तुम्हारे साथ। ठीक है बच्चा, बाय बाय। यहाँ पर क्या है? अरे यहाँ पर तो ऑस्ट्रिच है। ऑस्ट्रिच, तुम क्या कर रहे हो? मैं यहाँ पर आराम कर रहा हूँ, मुझे आराम करने दो। अच्छा सॉरी, चलो हम चलते हैं। यहाँ पर
अरे यहाँ पर एक मछली है। वाह, ये कितनी प्यारी मछली है। मछली रानी, क्या कर रही हो? मैं पानी में बैठी हुई हूँ, सो रही हूँ, सोने दो। अच्छा ठीक है। यहाँ पर तो रैबिट है। रैबिट भैया, क्या कर रहे हो? मेरे खाने का समय है, मैं पेड़ खा रहा हूँ, मुझे खाने दो। अच्छा अच्छा ठीक है, सॉरी। यहाँ पर एक और पांडा है। पांडा, क्या तुम मेरे साथ खेलोगे? नहीं, मैं अभी खुद अकेले खेल रहा हूँ इस पेड़ पर, मुझे बहुत मज़ा आ रहा है, मुझे खेलने दो। ठीक है पांडा, कोई भी मेरे साथ खेलना नहीं चाहता। हाँ, मुझे जाने दो। यहाँ पर एक जिराफ है। अरे जिराफ, तुम तो मेरे साथ खेलो। नहीं, मैं धूप सेक रहा हूँ, शांति से धूप सेकने दो मुझे। ठीक है। यहाँ पर कौन है? अरे यहाँ एक और पांडा बेबी है। पांडा, मेरे साथ खेलोगे? मैं बाम्बू खा रहा हूँ, मुझे खाने दो ना। ठीक है पांडा। यहाँ एक और, क्या तुम सब पांडा बेबी बाम्बू ही खा रहे हो? हाँ, हमें बाम्बू बहुत पसंद है, हमें खाने तो डिस्टर्ब मत करो। ठीक है। यहाँ पर क्या है? अरे यहाँ तो कितना सुंदर धबधबा है। यहाँ देखो, ये सील है। सील रानी, तुम क्या कर रही हो? मैं यहाँ पर धूप सेक रही हूँ। ठीक है। और यहाँ पर तो बिच्छू है। बिच्छू भैया, तुम क्या कर रहे हो? मैं मज़े ले रहा हूँ। अच्छा। और यहाँ पर तो कछुआ है। कछुआ, तुम क्या कर रहे हो? मैं यहाँ पर मज़े ले रहा हूँ। इस धबधबे के ऊपर बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ से कितना सुंदर नज़ारा दिख रहा है। इतने सारे जानवर हैं। ये सभी जानवर पानी पीने के लिए आए हैं। ये देखो, ज़ेब्रा, घोड़ा, बारहसिंगा, और यहाँ पर तो शिप भी है। यहाँ पर इतनी सारी मछलियाँ हैं। यहाँ से ये नज़ारा कितना सुंदर दिख रहा है। हम तीनों इसी नज़ारे को देख रहे हैं। अच्छा ठीक है। फिर अरे यहाँ गोरिल्ला है। गोरिल्ला भैया, तुम क्या कर रहे हो? मैं ये लाल फल खाना चाहता हूँ, इसलिए यहाँ पर खड़ा हूँ। ठीक है, खाओ। फिर यहाँ पर दो हाथी है। हाथी और हाथी का बच्चा। अरे हाथी का बच्चा तो दिख ही नहीं रहा, चलो इसे यहाँ रख देते हैं। अब ये, अरे गिर गया बच्चा। अच्छा, इसे ऐसे रखते हैं। अरे यहाँ रखो, इसे यहाँ रखो। हाथी के बच्चे, क्या तुम मेरे साथ खेलोगे? नहीं, मैं नहीं खेलूँगा, मुझे मेरी मम्मी के साथ ही खेलना है। अरे कोई तो मेरे साथ खेलो। मैं इसे बाद में तुम्हारे साथ खिलाती हूँ, अभी इसका खाने का टाइम हो चला है, इसे खाने दो, इसे भूख लगी है। ठीक है हाथी रानी, मैं इसे खाने देता हूँ। फिर यहाँ पर कौन है? अरे ये क्या, यहाँ पर तो पेंगुइन है। पेंगुइन, तुम्हें क्या हुआ? मैं गिर गया, मुझे उठाओ। ठीक है, ये लो, तुम्हें यहाँ रख देता हूँ, आराम करो। यहाँ पर तो इतने सारे पेंगुइन्स हैं। तुम सभी पेंगुइन्स क्या कर रहे हो? हम सभी पेंगुइन्स यहाँ पानी पीने आए हैं, हमें बहुत प्यास लगी है। ठीक है, पानी पियो। और यहाँ तुम सभी पेंगुइन्स क्या कर रहे हो? हम सभी यहाँ धूप सेक रहे हैं, हमें डिस्टर्ब मत करो। ओहो ठीक है, बाय। बच्चों, तुम्हें ये वीडियो कैसा लगा? अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक कर दो और बेल बटन दबा दो। थैंक यू सो मच।